एक हरे भरे जंगल में गोलू नाम की एक छोटी सी चिड़िया रहती थी। गोलू बहुत खुश रहती थी, लेकिन उसके पास कोई दोस्त नहीं था। एक दिन गोलू ने देखा कि एक नन्हा खरगोश पेड़ के नीचे बैठा रो रहा है। गोलू उसके पास गई और बोली, तुम रो क्यों रहे हो? खरगोश बोला, मैं रास्ता भूल गया हूँ। गोलू ने कहा, कोई बात नहीं, मैं तुम्हारी मदद करूँगी। गोलू ऊपर उड़कर रास्ता देखने लगी। थोड़ी देर में उसे खरगोश का घर दिख गया। गोलू नीचे आए और बोली, चलो मैं तुम्हें घर तक छोड़ देती हूँ। खरगोश बहुत खुश हुआ। घर पहुंचकर उसने कहा, आज से तुम मेरी सबसे अच्छी दोस्त हो। अब गोलू और खरगोश रोज साथ खेलते थे। दोनों समझ गए कि सच्ची दोस्ती से कोई